नुक्ते की बात। बहुत सारे मरीज कहते हैं कि डॉक्टर साहब मुझे मैदे में जलन भी होती है, मुझे खट्टे डकार आते हैं, और मैं अक्सर रात को सोता हूँ तो 12 1 2 बजे मुझे खट्टा डकार आता है। तेजाबियत बहुत ज़्यादा गले में आती है, यानी गले के अंदर तेजाबियत होती है। जिन लोगों को खट्टे डकार होते हैं तो उसकी सबसे बड़ी दवाई होती है रुबीनिया। आप रुबीनिया 200 पावर की एक खुराक सुबह और एक खुराक शाम को लें। अगर मसला ज़्यादा नहीं है तो रुबीनिया 200 पावर के 5 कतरे रोजाना रात के वक्त ले लें। खाने के बाद आपका खट्टे डकार का मसला हल हो जाएगा। बहुत शुक्रिया।